can you tell us about your native village or your native town on the other side of the border? हिंदी बोल दो। अगर आप आपके वो आप जहाँ से आप आए हो ईस्ट मतलब पाकिस्तान में उस गांव के बारे में कुछ बताइए अगर कुछ याद है तो। सफर वाले टाउनशिप हैव अबाउट 30,000 मिस्ट पॉपुलेशन हिंदू और मुसलमान। तो वहाँ पर दो हाई स्कूल थे। अच्छा। एक मुंशा बोर्ड का हाई स्कूल था, एक आर्य समाज का था, इसका नाम था गोविंद साय एंग्लो ब्लैक रोड हाई स्कूल। हिंदू पीपल यूज टू बॉयज यूज टू स्टडी इन आर्य स्कूल एंड अदर नॉन हिंदूज एंड मिस्ट एंड मुंशा बोर्ड स्कूल। तो आई वॉज अ टेंथ क्लास स्टूडेंट व्हेन आई केम फ्रॉम देयर ऑन 15 ईयर ओल्ड जस्ट कंप्लीटेड 15 ईयर्स। It is about 72 years back, I am narrating. Then from Amritsar, we were worried, our family, our mother, parents were worried that where to go now, because we have no relationship on East Pakistan, East Punjab. One of our father's friend, son, was working in Jagadri, it's Jamnanagar, now called Jamnanagar, and he was chief engineer there in Bharat Starch Mill. So we only knew him, so we went there by trains. Malgadi or Dusigadi, all trains that were available. We came to Mala, and Mala we changed for Jagadri, Jamnanagar. Jamna we went to the house and stayed there for about 10 days. Six members of family. My elder brother was suffering with typhoid fever, so it was very difficult for us to take him there. तो वहाँ से हमारे एक एल्डर्स ब्रदर थे, वो ए जी ऑफिस में काम करते थे, तो उनकी ट्रांसफर उनका दफ्तर पहले शिफ्ट हो गया आ गया था बिफोर पार्टी टू शिमला। ही वाज सर्चिंग अस एंड वी वर सर्चिंग हिम। ही वेंट टू अमृतसर इन द रिफ्यूजी कैंप्स एंड इंक्वायर्ड अबाउट अस। सम पीपल फ्रॉम आवर टाउनशिप मेट माय ब्रदर एंड दे टोल्ड हिम दैट दे वेंट विद सम मुस्लिम फ्रेंड्स एंड पर गॉड नोज वेदर दे आर सेफ आर नॉट। सो ही कुड नॉट फाइंड अस एंड वेंट बैक टू शिमला। Then my father wrote a letter, postcard, because it was very difficult to establish post at that time. It was all scattered and all unmanaged management condition in India. So he got our letter and came to Yamunanagar to take us back to Shimla. Shimla, he had to hire one house, two rooms, and there were six people stayed there, but it's very cold there. We were here to stay here. We have got no clothes, nothing of sort, only one, two trunks of business material. We stayed there for about 5-4 months. Then my brother, who was suffering with typhoid fever, he got well. And he was a qualified overseer from Mogulsur in Pakistan. So he just passed and he went to government, Punjab government office and irrigation department and asked for job and he got a job in Nangal. He went to Nangal. We are four brothers. One was eldest, he is already in the office. Other is overseer in Nangal. And third was studying like me. And I was a student. So then my father, after some time, we got some call from Kapoor Sala. There were some of the elders that settled there. So they arranged one Muslim house, a factory property for us, and we shifted there to Kapoorthala. From Kapoorthala, I was admitted to Jagjit High School in 10th class for final examination. And my elder to be, he was admitted in DAV College in Jalandhar because he was doing FSC. After that, we settled gradually. I got a job. I did by diploma in engineering, government school of engineering. More solicitors shifted to Gurdaspur, and then shifted to Kalsiya, and then shifted to Nilokhari finally. So I did a good 2-year course up there and got a job. And my parents were with me. We came to Krolbak, hired a house. Gradually, we started.
सर आपके जो नेटिव टाउनशिप थी उसकी नाम क्या थी? किसका? वो जो आपका आपका जो नेटिव टाउनशिप था उसका नाम क्या था बॉर्डर के उस साइड? किसका? आपकी टाउनशिप का नाम क्या था? हाफिजाबाद। हाफिजाबाद, हाफिजाबाद डिस्ट्रिक्ट बेटा। हाँ, डाउट इज डिस्ट्रिक्ट। हाँ, और आपकी आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है? 26 सितंबर 1932। और आप 15 साल की उम्र में? I was at that time 50 year old. हाँ, now I am 87. I have just completed 26 February. They said they'll be completing on 26 September. My 72 years. 87 years. I am 87 year old now. और हाफिजाबाद में हिंदू और मुसलमान के अंदर रिलेशनशिप कैसी थी पार्टीशन के पहले? बहुत अच्छे थे। किसी को पता ही होता कि ये मुसलमान है, हिंदू ऐसे पढ़े सदा भी दिस ऑल थिंग्स फेयर अप एंड दे एंटी हिंदूज आउटसाइड आउटसाइड मॉडर्न फ्रॉम लाहौर अदर पीपल केम देयर दे इन्वेस्टिगेट दोस पीपल्स। तो आपको लगता है कि आपके मतलब टाउनशिप के लोकल्स ने ऐसा कुछ नहीं किया, सब बाहर के लोगों ने किया है? देखिए वो सारे भड़क गए ना लोग, वो सारे उनको भड़काने वाले थे ना, वो सब मुस्लिम लीग वाले लोग। आफ्टर दैट आई डिड माय एएमआई एडमिशन प्राइवेटली एंड जॉइन सर्विस। आई रिटायर्ड एज इलेक्टिव इंजीनियर फॉर सीपीडब्ल्यूडी एंड नाउ आई एम गेटिंग पेंशन होल्डर। आप अपने घर के बारे में कुछ बता सकते हो, आपके फैमिली के बारे में? हफीजाबाद में हफीजाबाद में वी हैड गॉट वन हाउस हियर डबल स्टोरी हाउस अबाउट 6-7 रूम्स एंड माय फादर वाज देयर इन इन दैट गोविंद साई एंग्लो सेक्सेटर हाई स्कूल। ही वाज अ सेकंड टीचर यू कैन नो कॉल वाइस प्रिंसिपल दैट द सेकंड मास्टर ही वाज बीए पीटी एट दैट टाइम जस्ट ग्रेजुएट। तो वो भी हमारे साथ रहे हैं। सर आपको आज़ाद हिंद फौज के बारे में कुछ याद है? आज़ाद हिंद फौज से बड़ा शोर था कि वो ये दिल्ली सैकल शहर आवास पर लॉन्ग करने का केस चलेगा और उसके लिए भी वो बहुत नारे रखते थे कि लॉन्ग करने से हुए आज़ाद हिंद दिल्ली सैकल शहर आवास ये नारे वो स्कूल में लगा करते थे। उसको उस मतलब They were prisoners at that time. They were dreadful. They were not released. But for the grace of God, we have now lost every life in our family. We will participate. And in the After staying in Delhi and the rented house, then we all four brothers and my father we collected some money and we purchased one house in Karol Bagh and Rajouri Garden plot. There two three rooms are just up there, so we gradually set up there joint family there. We had got no money, much money to spend for that. About 20,000 rupees were collected at that time to cost for this. That house is still with us, and now it is three-story house. और आपको Second World War के बारे में कुछ याद है? Second World War very small. Yeah, very small. आपके local area? बात ये था कि propaganda होता था। हाँ। वो रात को picture दिखाते थे महलों में आके कि war time में ये हो रहा है, आप भर्ती हो जाओ, इसी की भर्ती के लिए, actually recruitment के लिए वो government, British government propaganda करती थी। और आपके एरिया में जो लोकल पॉलिटिशियंस थे उनके बारे में आपको कुछ याद है वहाँ के? हाँ, हफीजाबाद के। हाँ, हफीजाबाद के कांग्रेस के एक दो आदमी से बड़े बहुत स्टार वर्कर थे। हाँ, तो वो भी आगे वहाँ पर अच्छा। और तो आपके फैमिली में कोई फ्रीडम स्ट्रगल में इन्वॉल्व था? हाँ? आपके फैमिली में कोई फ्रीडम स्ट्रगल में इन्वॉल्व था?
फ्रीडम स्ट्रगल में कोई आपके फैमिली में पार्टिसिपेट किया था? माय फादर वाज नॉट अ फ्रीडम फाइटर बट ही यूज्ड टू वियर खादी टिल डेथ ही यूज्ड टू वियर खादी वो मेरे मदर के हाथ की बनी हुई ही वाज सो स्टांच पैट्रियट तो खादी की पगड़ी और खादी कपड़े पहनते थे वो मदर सस्पेंड करती थी उसी से बनवाते थे और आपने कभी गांधी या फिर नेहरू या फिर जिन्ना किसी को भी देखा है? मैंने गांधी को देखा था लाहौर में। अच्छा। I was small, I met there with my uncles were there too. He in procession Gandhi passed on the road. Lord, who's a rush here? So I saw it and walked on. Nehru I saw after partition. सर आप आपने पहली बार कब सुना था कि ऐसे वायलेंस सारी जगह में फैल रही है, रायट्स हो रही है? पहली बार आप कब वही अफसाबाद में न्यूज़ आती थी लाहौर में और दूसरे रावलपिंडी से कि वहाँ पर बहुत रायट्स हो रहे हैं, रायट्स हो रहे हैं एंड वो न्यूज़ बार बार आती थी उससे वो कॉशन करते थे कि आपको तैयार हो, तैयारी क्या करते गवर्नमेंट कर सकती है। पर हफ्साबाद में क्या कोई वायलेंस हुआ था? उन्होंने अटैक किया था हमारे एरिया में, हिंदू लोकैलिटी थी वहाँ पर। मंदिर था, मंदिर जला दिया, कुछ दुकानें जला दी, फिर उसका वो मिलिट्री वहाँ डिप्लॉय की गवर्नमेंट ने, उन्होंने आगे उनको रोका, लेकिन टेंशन बहुत थी। उसी टेंशन की बाहर से भी हमें निकाल चुके आज आज लोग बाहर नहीं हैं, अभी जाने में आसानी होगी आपको। हैवी रेन वी केम फ्रॉम देयर। और आप कौन से डेट में आपने वो माइग्रेट किया था इंडिया को, इंडिया में? बता रहा हूँ 9th अगस्त 1947 को हम पहुँचे। एग्जैक्टली मतलब 14 डेज आफ्टर पार्टीशन आपने माइग्रेट किया था। बहुत डिफिकल्ट थे, वो नाइट वो यूज्ड टू पैरा देते सुनने सारे आवाज़ें जो सुन जागते रहो कुछ छतों पर करते रहते थे और पुलिस गश्त करती थी लेकिन पुलिस मुसलमान थी ज़्यादा। और आपने मतलब क्या क्या ट्रांसपोर्ट यूज़ किया था माइग्रेट करने के लिए? कहाँ के लिए? पाकिस्तान से इंडिया मतलब ट्रक में। ट्रक में था। अच्छा, कहीं ट्रेन वगैरह कुछ? नहीं, ट्रेन से जाए, ट्रक से लाहौर है, लाहौर से ट्रेन में आया। और आपने बताया लास्ट ट्रेन विच केम अलाइव फ्रॉम इंडिया पाकिस्तान, दैट वाज लास्ट ट्रेन। और आपने बताया था कि आप लोगों को एक मुसलमान दोस्त ने मदद किया था, उनके बारे में थोड़ा कुछ बताइए। वो हमारे एक अंकल थे जैसे में जिंदर कुमार चोपड़ा, उनके साथ उनके बड़े अच्छे पेशा थे, उनके घर में आके खाना खाया करते थे, जब रायट होते थे ना ये तभी वहाँ मिलने आते थे और हमें वो ढारस दिया करते थे कि आप फिक्र मत करो, हम बैठे हुए हैं, अब कोई तकलीफ नहीं होगी। लेकिन वही भाई मजबूर हो गया, कह रहा है आप कुछ नहीं कर सकते, हमारा बहुत प्रेशर पड़ा है और आपको थोड़ा सा जाना पड़ेगा। तो फिर हमने कहा चल ठीक है, तो उसे और हेल्प की, वो ये कि हम जिंदा ले छोड़ गया और चाहता था सब से मार सकता था, सब कुछ छीन सकता था, क्योंकि हमारे पास ज्वेलरी वगैरह थी ऑफिस में, वो तो हलाए थे हमें, उसके कुछ भी कर सकता था। जब डॉक्टर थी हमारी लड़कियाँ की बहनें थी मेरी, उनको कुछ भी कर सकते थे, महाराज कर सकते, लेकिन उसे बहुत उसे किसी को बताया तक नहीं, सिर्फ हमें छोड़ गया लाहौर में। फिर कहा अब मैं कुछ आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ये आर्मी लगी हुई है यहाँ पर, आर्मी के अंदर है, स्काउट में है, अब यहाँ तो क्या क्या हुई वो कुछ इंडिया में। सो वो हम बाद में देखो नेक्स्ट टाइम। तो आप लोगों ने जब पाकिस्तान छोड़ा था, आप लोगों को लगा था कि आप सारे मतलब इतना मतलब एकदम पूरा इंडिया चले आ रहे हो, मतलब कभी वापस नहीं जाओगे, ऐसा कुछ आइडिया हुआ था? नहीं, वो तो कहते हैं वापस जाएंगे। हाँ। और पेरेंट्स को भी थी अपने को, तो वापस कुछ यार बात ठीक हो जाएगा, आ जाओ वापस। हाँ। लेकिन वो नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ। हाँ। बड़ा घर छोड़ के आ गए थे। हाँ। लाहौर में उसे ये कहा कि आप जो चाबी दे दो अपने घर की। हाँ। और कुछ जरूरत होगी तो मैं ले लूँगा, मुझे अथॉरिटी लेके दूँ, हमें उसको अथॉरिटी लेके दे दी, यू कैन यूज़ आवर प्रॉपर्टी, यानी यू लाइक, उसे मैं गया ही कोई।
और आप लोगों का वो घर का क्या हुआ? है? घर का क्या हुआ जो पाकिस्तान में था? है वहाँ पर अभी भी है? होगा वहाँ पर, कुछ गया नहीं आज तक। अच्छा, कुछ मेरे फ्रेंड गए थे कि मैं क्या, मेरा फ्रेंड गया था, देख के आया था, और मतलब आपका हाउस है अभी। हाँ, लोग रह रहे हैं। और एक सेकंड, और कोई फैमिली है उस साइड में अभी भी? हाँ? कोई फैमिली है आप लोगों की कोई उस साइड में अभी भी? फैमिली ऐसे मतलब आप लोगों की कोई रिलेटिव? नहीं, कोई था ना, मतलब अभी तक अभी कोई नहीं है। अच्छा, और वहाँ कोई नहीं है। और जब आप लोग माइग्रेट कर रहे थे ऐसा कुछ हुआ था कि कोई खो गया था? और नहीं, कोई नहीं, कुछ, नहीं कुछ नहीं हुआ था। और आपने रास्ते पे कोई वायलेंस देखा नहीं, था? बस देखी लोग कटे हुए बाड़ी पड़ी हुई सड़क में, मतलब आज यहाँ ट्रक में जो कटे हुए बाड़ी पड़ी हुई, बहुत जगह जगह बाड़ी पड़ी हुई थी। रेलवे ट्रैक के साथ गाड़ी पड़ी, जब लाहौर से अमृतसर पहुँचे अभी ट्रैक के साथ साथ इंडिया में भी था, मुसलमान की बाड़ी पड़ी हुई थी ट्रैक के साथ साथ, बहुत देखी हमने, सड़ रही है गल रही है। और हमने बहुत सारे सुने हैं कि हमारे सामने एक को कतल किया, जब हमें अम्बाला पहुँचे मुसलमान पकड़ लिया हमें गाड़ी में से, उसकी उसकी शिनाख्त कर ली, ये मुसलमान है, तो उसको फिर हमारे सामने उन्हें मारा। हाँ। सामने हूँ आइस पेट्रोल पेट्रोल को भरा, फिर उसके बाद बाल्टी के पानी की बाल्टियाँ लाई, उसे पेट्रोल हो गया उसका, सारे वो एविडेंस खत्म कर दिए। और आपने कोई ऐसी कोई कुछ सुना है कि महिलाओं के अगेंस्ट वायलेंस, महिलाओं के अगेंस्ट अत्याचार पार्टीशन के दौरान? बहुत सुना हमने, हमें एक बुलेट छपी चापी थी, युवा ने छपी रेप ऑफ राहुल पिंडी, एक बुलेट थी वो गवर्नमेंट बैन कर दिया कि वायलेंस का फैल गया, और वो मेरे पास थी किताब, उसमें हमने सारी फोटो थी कि कैसे कैसे वहाँ पर कुएँ भरे पड़े और डेड बॉडी से आज मारे जा रहे हैं, कतल ये लाशें पड़ी हुई हैं। रावलपिंडी वाज फर्स्ट प्लेस में हम इससे ह्यूमन राइट्स है, रावलपिंडी लाहौर, और हमारे आने के बाद तो सबसे बहुत बुरी हाल हुई थी। और आप लोगों ने कभी रेफ्यूजी कैंप में रहे हैं? रेफ्यूजी कैंप में आप लोगों ने कभी रहे? रेफ्यूजी कैंप हमने लकी दैट वे वी वेंट टू आवर फ्रेंड्स बाद माय फादर फ्रेंड्स हाउस देयर आई टेल देन माय एल्डर एल्डर्स ब्रदर टू कम टू शिमला शिमला वी स्टेड टुगेदर। हां, थोड़ा आपके वो यहां पे आने के बाद आपका जो लाइफ हुआ उसके बारे में थोड़ा कुछ बताइए। क्या? आप जब यहाँ पे आए आपके लाइफ के बारे में आप क्या कैसे रहे इसके बारे में कुछ? हमारे फादर शिफ्ट करके कपूरथला, कपूरथला से मैंने मैट्रिक की, मैट्रिक एग्जाम दिया फाइनल, मैट्रिक पढ़ता था मैं, उसके बाद मैं एफएससी की वहाँ से रणधीर कॉलेज से, माई फादर आल्सो गॉट अ जॉब इन सम स्कूल देयर टेम्परेरी जॉब, तो उसके वजह से हमें मुसलमान का मकान मिल गया रहने के लिए, तो लाइट टीचर्स थे लाल टैंस से पढ़ते थे, हम लाल टैंस पढ़ के मैट्रिक किया, एफ एस सी की मैंने ब्रदर ने किया, बी ए किया, तो उसके बाद फिर हम मैंने ये कंपटीशन दिया गवर्नमेंट स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग, उसे गुरदासपुर में था, फिर उसको शिफ्ट कर दिया उन्होंने कसिया में, कसिया जुगाड़ी के पास एक स्टेट सी बाहर आ जाएगी, उसमें बिल्डिंग खाली थी वहाँ, उससे फिर फाइनल ईयर में किया नीलो कड़ी में, अभी वो गवर्नमेंट स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग नीलो कड़ी में पंजाब में, उसके लिए वहाँ से मैंने फाइनल किया, उसके बाद मुझे दिल्ली में जान मिल गया, और दिल्ली में फिर किराए पर रहे मैं, मेरा भदर दोनों मेरे बैचलर दैट टाइम, उसके बाद ग्रेजुएट हुआ मैं बहुत सालों के बाद 1960 में, 47 के बाद से 1960 में हमने मकान रजौरी गाड़ी में लिया, एक वो एक दो चार कमरे बढ़ रहे थे उसके ऊपर, वो गाड़ी बेच रहा था, तो काफ़ी ओनली 20,000 पर वी हैड इट कट दैट बी टॉलर फोर ब्रदर वी got back together, but did not collect 20,000 rupees. This was our condition, financial condition. So, उसके बाद फिर मैंने ये private coaching ली, इसके शाम को coaching भी आता था, सुबह नौकरी करता था, तो मैंने AMI की एसोसिएट मेम्बरशिप ग्रेजुएट नहीं किया, मैंने ग्रेजुएशन की एयर करके मैं CP नौकरी ज्वाइन की, वहाँ से मैं एग्जीक्यूटिव इंजीनियर रिटायर हुआ, रिटायरमेंट मेरी है डेट 1990 में, अभी 31 ईयर हो गए हैं, 31 ईयर रन कर रहे हैं, रिटायरमेंट पैसे ले रहे हैं, आई हैव टू सन्स,
बाद में आकर ही सेटल हार्ड एट द डॉक्टर ही सेटल देयर वो वहीं का सिटीजन है सेक्टर संजीव ही सेटल दिल्ली उसकी परिकृति बनी है एमिटी स्कूल में ये बेटी है कि बेटा है बेटा नहीं है उसे पलानी से इंजीनियर की थी कंप्यूटर कंप्यूटर बी टेक है तो ही ट्रांसफर हो गई अमेरिका यूएस और आप लोग जब यहाँ पे आए थे आप लोगों को कोई गवर्नमेंट हेल्प मिला था गवर्नमेंट एड वो मेरे फादर को वो मिला था कंपनसेशन प्रॉपर्टी का वो मिला था और कोई एड नहीं कुछ नहीं मिला था और वो हम लोग फ्यूजी स्टूडेंट थे तो स्टूडेंट में स्कॉलर से मिलता था फ्यूजी को 20 रुपये महीना पढ़ कॉलेज में और फीस माफ हो जाती थी तो ये जो गवर्नमेंट उसकी जनरल वो हमें प्रॉपर्टी वो नहीं मिल जाएगा और आप लोग जब यहाँ पे आए थे आप लोग कुछ लेके आ सके थे आपके आपके साथ जब आप लोग यहाँ पे आए थे कुछ लेके आ सके थे नहीं वो तो एक एक बेड था एक बेड और एक बॉक्स कहा हमले में कि ये आप ले जा सकते हो कोई जगह नहीं है पाँच चार फैमिलियाँ थी तो हो गया उससे पहले जब शोर मचा था कि भाई पार्टीशन हो रही है पार्टीशन वाला है तो हमारे एक रिलेटिव थे भाई साहब ऋषभ दास चोपड़ा मेरे फादर के अंकल थे वो बिकर स्टेट में मिनिस्टर थे ब्रिटिश टाइम तो वो उनका वो बिकर वाज इंडिया सो वी लेफ्ट सम आवर वैल्यूएबल ज्वेलरी वगैरह माय फादर कैश विद हिम बिफोर पार्टीशन वो हमने उससे लिया उन्होंने आप एक लॉकर लगा कर दे दिया उससे कुछ आए फर्श आया सर 14th और 15th अगस्त में तो 14th अगस्त पाकिस्तान का इंडिपेंडेंस डे है तो आप 14th अगस्त पे तो आप पाकिस्तान में ही थे पर कुछ हाँ, नहीं कुछ कुछ सेलिब्रेशन नो कम्युनिकेशन ऑल कर्फ्यू एवरीवेयर कोई सेलिब्रेशन एवरीवेयर कर्फ्यू रात को कर्फ्यू होते ही था दिन में भी निकल जाते लोग निकलते नहीं थे तो मुसलमान बाहर से लोग इकट्ठे गाँव से आ रहे मुसलमान फिर निकलते आपको ऐसा क्यों लगता है कि ये वायलेंस इतना ज़्यादा ज़्यादा हो गया था मतलब इतना एक्सट्रीम वायलेंस क्यों हुआ था पार्टीशन के दौरान क्यों हुआ था धर्म के आधार पर वो देव आटे पाकिस्तान हिंदू से नहीं पाकिस्तान नहीं देंगे मुस्लिम लीग वर्सेस नॉन मुस्लिम लीग राज तो लाहौर में शुरू होती है लाहौर वाली मेन हब पहले पार्टी से पहले सारी एक्टिविटी जो थी ना पंजाब की वो लाहौर से होती थी लाहौर में एजुकेशन से लाहौर में मैक्सिमम थे हमारे ब्रदर्स वगैरह सारे जब मैट्रिक करते थे तो लाहौर जा पढ़ते थे वहाँ तो इसके कोई कॉलेज नहीं था वहाँ होता उस टाइम कोई कॉलेज नहीं था गुजरात में कोई कॉलेज नहीं था हर डिस्ट्रिक्ट प्लेस थी तो लाहौर में DAV कॉलेज था सराता में कॉलेज था ऐसे हिंदुओं के चार पाँच कॉलेज थे जो हिंदू लोग पढ़ते थे मुसलमान इस्लामिया कॉलेज था और इनका गवर्नमेंट कॉलेज में ज़्यादा मुसलमान स्टूडेंट बैठे थे नॉन मुस्लिम तो रहते ही नहीं थे वहाँ पर उनको प्रेस से देती गवर्नमेंट ब्रिटिश गवर्नमेंट मुस्लिम पपट्स इन द हैंड्स ऑफ गवर्नमेंट ब्रिटिश गवर्नमेंट ये वायलेंस जो हुआ था ये स्पॉन्टेनियस था या फिर प्लान्ड था आपको क्या लगता है प्लान्ड होता था इस एरिया में कर रहा है इस एरिया में कर रहा है जहाँ से जिससे उसे भाग जाते थे वहाँ से जुस्ट भी किया है बहुत मामला लेकिन पुलिस उनकी थी ना पुलिस में ज़्यादा मुसलमान थे बीजापुर से और आपके कोई फैमिली मेंबर्स ऐसे हैं कि वो रह गए थे वो नहीं आए नहीं आए हाँ ऐसे कोई दोस्त फैमिली मेंबर सारे आपके टाउनश में सारे आ गए मेरे मामे में आने हाल वाले सारे आ गए थे और एकदम पार्टीशन मतलब आपको जब जब पाकिस्तान हुआ था आप लोगों को कब पता चला कि ऐसा एक नया देश हो गया है ये 14 दिन से पहले अनाउंस कर दिया था गवर्नमेंट
न्यूज आती थी बड़ी, आप लोग ट्रिब्यून अखबार आती थी वहाँ पर, उससे सारा आता था ये डिमार्केशन हो गया, लाहौर में भी, पाकिस्तान अमृतसर में भी, बाउंड्री लाइन से सारा आ गया था, बिल्कुल अनाउंस कर दिया ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ना कि ये पार्टियाँ कर रहे हैं इंडिया के, वो तो बिल्कुल खबर आती थी सारी, रेडियो पर न्यूज़ आती थी, रेडियो चलता था, उससे रेडियो होता था और तो कोई कम्युनिकेशन नहीं थी, रेडियो में एक मान एक होता था सारा, उसमें वो ऊपर तारे लगी होती थी, उसको एरिया लगा था उससे बुलाते थे, तो रेडियो लाहौर से ज़्यादा आता था बात कर सकते, और लोग उस वक्त ज़्यादा ये रेडियो फॉर रेडियो सुनते थे, जर्मनी का रेडियो होता था, उससे न्यूज़ बेटर आती थी, ये सप्रेस करते थे ना ब्रिटिश, वो सप्रेस नहीं करते थे, तो पता लग रहा था ये हो गया अच्छा, हर जगह से लोग चलना शुरू हो गया, गाड़ी और छत पर लोग बैठ के आ गए, हमने वो टाइम देखा। और जब आप लोग यहाँ पे रिलोकेट किए थे, आप हाँ। लोगों ने यहाँ पे, आप लोगों ने जब यहाँ पे माइग्रेट अपने किया था, तो आपने एजुकेशन के सेक्टर में कोई स्कॉलरशिप, कोई मतलब कोई स्कीम आप लोगों को? कुछ वो वैसे जनरल एक होती है गवर्नमेंट ऑर्डर, फिर रूजी विल गेट दिस वाज 20 रुपीस पर मंथ स्टूडेंट बीए में, ऐसे ऐसे होता था तो 20 भी बहुत ज्यादा था, शिमले में सर्दी बहुत थी, हमारे पास कपड़े नहीं थे, तो वहां पर नाउ सुबह देना के कॉर्पोरेशन म्यूनसिपल कमेटी का दफ्तर है रेज पे, वहाँ से आपको कपड़े मिलेंगे, पुराने कपड़े लोग जमा करा गए गर्म कपड़े, तो वहाँ लेने गए, कभी मिले कोट दिए उन्होंने, कुछ बड़े थे कि जब बाजू यहाँ आ रहा है, कि यहाँ आ रहा है, कुछ निकले थी, कुछ पैंटें थी, वो फिर हमें छोटी छोटी करके हमारी माँ ने कार्ड भी ठीक करके हमें दी, क्योंकि कपड़ा नहीं था हमारे ग्रेजुअली वही अर्न लेकिन उस वक्त लाइफ बड़ी सिंपल थी रहने का, इतनी हर एक आदमी दो कोट हो जाए, एक ना ना हो एक कोट निकाल दो सारी वही पहनता रहता था, उसमें कोई ऐसी बात नहीं होती थी, स्कूलों में भी एजुकेशन बड़ी सिंपल थी, कोई यूनिफॉर्म में थी कुछ नहीं था, आप लोग जब टाउन मतलब हफीजाबाद से निकले थे, पहले आप कहाँ पे गए थे वो ट्रक में? आफ्टर पार्टी हाँ हाँ 29 अगस्त को आप लोग वहाँ से निकले मतलब हफीजाबाद से, उसके बाद आप कहाँ गए मतलब एकदम जर्नी? जब आप समझ निकल के ना लाहौर पहुँचे ना, लाहौर से जब इंडिया पहुँचे अटारी अटारी रेलवे से वाली बॉर्डर में, तो वहाँ से कहाँ जाए सोचे, कुछ फैमिली जिनकी जैसे जो चले गए, हम कह रहे हमारी फैमिली पर कोई ना रिश्ते रहता यहाँ जाए, तो फिर फादर को ख्याल आया कि किशन गोपाल जो रेजा है उनके फादर उनके बड़े घनिष्ठ मित्र से वहाँ गए, वो चीफ इंजीनियर थे उस टाइम में स्टार्च मिल के, उसमें वो चीफ इंजीनियर थे, तो उसमें उनका घर था, उनको उनको कम मिल के बड़ा अच्छा क्वार्टर मिला हुआ हमारा घर, उनके पास चला गया सीधे, उससे से उतरे उनके रिक्शा की टांगा किए, टांगा होता है उस टाइम में, उनके घर में पहुँच गए, वो भी हार गए आप आ गए, तो फिर उन्होंने रखा हमें आता चले, फिर आई टी काउंटर किया हमें एल एस में, वो मिशन ले गए, उसके बाद जब स्कैटर होता है जो जो मेरे से जो सबसे बड़े थे वो वही हिमले में थे, कुछ छोटे वो उससे लगे थे इरीगेशन में, बाद में चीफ भी रिटायर हुए, तो वो जब नहीं है बड़े तो वो दंगल में सर्विस करते हैं, दंगल से उन्होंने पढ़ाई किया, ए एम आई किया, वो बड़ा प्राउस किया उन्होंने, उससे जो छोटे थे वो उन्होंने प्रिंसिपल रिटायर हुए, उन्होंने बी एड की, उस वक्त यूनिवर्सिटी के लैब नहीं होते थे, जब पार्टी ने बड़ा स्कैटर था और रेफ्यूजी कैंप बने थे, बड़ी मुश्किल थी लोगों की लाइफ हो गई थी, कोई कम्युनिकेशन नहीं थी, तो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी डिक्लेयर किया कि जो बी ए यूनिवर्सिटी चाहते हैं सोशल सर्विस करो जाकर इन कैंप्स रेफ्यूजी कैंप्स में, तो वो लड़के जाके शुरू से करते उनका फिर नाम होता है, तो उनको फिर सर्टिफिकेट मिलता है जो मिलते थे डिग्री बी ए की डिग्री पास बाई सोशल सर्विस, एग्जाम से नहीं होता सोशल से पास हुए हैं, उस समय ये हुआ
उसके बाद फिर जुड़ने से प्रॉपर दया शुरू हो गए। आप लोग जब यहाँ पे आए थे, आप लोगों को कुछ डॉक्यूमेंटेशन वगैरह कुछ मिला था गवर्नमेंट से? रजिस्टर हो गए थे रिफ्यूजी हम। हाँ, कुछ फादर रजिस्टर हो गए, उसके मेरे बेटे हम रजिस्टर हो गए, फिर उसके बाद हमें सर्टिफिकेट तो ऐसी मैं मिल रहा थी। कुछ परमिट सिस्टम था तब? नहीं, परमिट नहीं था कोई, उसे परमिट पास हो गई थी। उसके बाद ये डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में जाके रजिस्टर करा लिया, रजिस्टर करा दी गवर्नमेंट का भी, कहते आओ गवर्नमेंट का भी आती। इतने बड़े लोगों को कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल बात है, हेडेक। आस्ते आस्ते उन्होंने कॉलोनी बनाई, रिफ्यूजी कॉलोनी बनाई जगह पर, जिंदा नगर, मोती नगर, ये रमेश नगर वगैरह, ये सर्किल नगर, सारी रिफ्यूजी कॉलोनी थी सारी, लाजपाई नगर। अब तो उनकी बड़ी वैल्यू हो गई है, उस वक्त तो ये बिल्कुल रिफ्यूजी क्वार्टर थे सारे, दो दो कमरे के क्वार्टर आए, दो दो मजरे बस, इससे सारी बात है। और पीडब्ल्यू आई बात है, पीडब्ल्यू में डिवीजन करे हुए रिहेबिलिटेशन डिविजन, रिहेबिलिटेशन सर्कल, मिस्ट्री थी रेबिलिटी मिस्ट्री, जिसके मिर्जा खंडा सबसे पहले मेरे पास आते, वो उसके मिस्टर थे सबसे पहले। मिर्जा खंडा मार्कर भी है हिंदी में उनके नाम पर, वो पिशौर के थे, उसके वो काम से वर्कर थे भाई उस टाइम में, और पार्ट से तो आते थे उनको नेहरू ने मिस्टर बनाया था। सर आप लोग शिमला कब गए थे? शिमला जब किशन गोपाल जी के पास रहे ना, जमुना थे, वहाँ से भाई हमें लगे अपने पास, उसने उसने बना लिया रखा था अपने लिए। वो तो पहले आ गए, 20 साल पहले आ गए, उनका दफ्तर शिफ्ट हो गया, आ गया आज पंजाब का, पंजाब के पंजाब अकाउंटेंट जनरल थे वो, पंजाब एजी का ऑफिस शिमला चला गया, उनके पेट उनके पास वहाँ से रास्ता से। और पहले आप लोग लाहौर लाहौर गए थे, उसके बाद आप लोग मतलब पहले लाहौर गए थे, उसके बाद आप लोग अटारी लाहौर से अमृतसर, अटारी अमृतसर, अमृतसर से फिर हम उसी गाड़ी लेके फिर जमुना में पहुँचे, जमुना से शिमला गए। अच्छा, और शिमला के बाद आप लोग फिर हम कपूरथला। अच्छा, कपूरथला में सैटरडे फाइनली। ये पूरा जर्नी आप लोगों ने ट्रक में किया था? नहीं नहीं, वो तो गाड़ी चलती थी। अच्छा, ट्रेन वगैरह? तो फिर तो थोड़ा पीस हो रहा था, रोड एबिल्ड हो रहे थे, भाग बढ़ रहे थे कुछ। आपको लोगों को कोई दिक्कत हुई थी ये माइग्रेशन में, कोई प्रॉब्लम्स? बहुत दिक्कत, बहुत हुई। क्या क्या दिक्कतें हुई थी? देखिए, वी आर नॉट फीलिंग सेफ, कोई मार दे हमें आगे, रास्ते मार देते, वो लाहौर तक आ जाते, मार देता, वी आर सेफ अप टू लाहौर। वो अगर मोहम्मद ने चाहता, वी कुड किल अस एवरीबॉडी और लूट आवर एवरीथिंग, जहाँ भी लड़कियाँ थी, बहनें थी, सारी सारी उनके कोई मुस्लिम, बट ही वाज वेरी ऑनेस्ट मैन, ही बिहेव्ड वेरी ऑनेस्टली। और आप वी आर ग्रेटफुल टू हिम, तो ये मंदिर पे पूरे ग्रेटफुल है उसको। से आपने चार पांच जमीने थी ना हमारे जैसे साथ थी, उनके वो गुजारे लेके आया वहाँ से, गुजारे में लेबर जो काम करती है खेतों में, उनको साथ लेके आया, उनको भी मुसलमान बना दिया, हमें भी ऐसे ऐसे कपड़े बना दिए, सारे ट्रकें बना दिया, ऐसे हुए आसो मामले। सबको ये कहते हैं मामले कहाँ जा रहे हो, उनको बीड़ा वगैरह जा रहे हैं, कोर्ट में, कोर्ट में कहा कि कैसी ऐसे दूर होता गया, ऐसे पहुँच गया। उसने बहुत अच्छा बिहेव किया, जैसे पानी पूरी सिखाना पड़े पटाख सब लाए जो खाए जा रहा है, सुबह जब गाड़ी चले फिर हमारे घर के जोए जाकर ज़्यादा जाता ही पहुँचे कहाँ जाए। अरे हमारी माँ तो बहुत रोई, बाप भी बहुत रोए, मतलब कि कहाँ जाए, क्या हो गया हमारा, इतने लोग एक एक मकान वाला लाहौर में था, हमारे प्रॉपर्टी लाहौर में, क्योंकि जो भी बच्चे पढ़ते हैं ना हमारे से आपसा माँ से, वो लाहौर में जाके काफी पढ़ते थे, तो वहाँ फादर एक मकान ले लिया था कि बच्चे वही रहते हैं, मेरे बड़े भाई होते वही लाहौर में रह के पढ़े हैं, तो वो भी प्राप्त मकान गया, दोनों सारी प्रॉपर्टी जो वहाँ में नानी हाल थे लाहौर में, उनका भी सब भी वही रह गया, कुछ नहीं आप उठे हो गया, ऐसे बैठे बैठे जाओ जाएंगे उठोगे, कितना संभाल जा सकते घर से, कुछ नहीं जा सकते, उनका एक एक ट्रंक ले जाओ और एक मिश्रा ले जाओ, फिर उसमें कुछ और काम है।
और अब जब आप उस टाइम के बारे में सोचते हैं, आपको क्या फीलिंग्स होता है? अब जब आप इस टाइम के बारे में सोचते हो, आपको क्या लगता है, क्या फीलिंग? बहुत याद आता है, तो डिसीजन आप भी बोल रहे हो कि आप आते कि जब तो आप पढ़े वहाँ बैठे हो, मेरे सारे दोस्त जो सारे मेरे साथ मिलते हैं जिससे मेरे साथ और लाइफ भी जारी वहाँ पर प्रॉपर्टी थी, बड़ा अच्छा शहर था, बहुत ही प्यारे लोग बड़े आराम से रहते थे वहाँ, दो बजे आती थी। आप कभी वापस गए हो? नहीं नहीं जा सकते, ऐसा कोई नहीं मौका नहीं मिला। आप जाना चाहते हो एक बार? नहीं नहीं, वहाँ तो बहुत बुरी हालत है, पाकिस्तान गवर्नमेंट की बिहेवियर ठीक है। मेरे एक क्लास फ्रेंड में ट्रांसफर हो उसके गंभीर, वो अब तो अमेरिका में है, उसके पास अमेरिकन पासपोर्ट था, वो गया था, वो आया था मेरे पास से, जिसने बुलाया वहाँ पर बड़ा कारोबार सब देख के आया, वो कहता है वहाँ पर सब मुसलमान, एक आदमी उसको मिला जो कन्वर्ट हो गया था, उसका नाम था लद्दा राम, तो लद्दा राम से मियाँ लद्दा बन गया वो। उससे जब सुना के ये गंभीर आया वहाँ पर, वो जानता था, बड़ा खुश हुआ वो मेरे को, वो रोया बड़ा मिलके, वो कहते लोग याद करते हैं, वो मुस्लिम फ्रेंड थे, वो भी सारे मर मुर गए होंगे, वाली उम्र के कहाँ बचे होंगे। आपके आप जब वहाँ पे छोटे थे, आपके आपके सारे बहुत सारे दोस्त भी थे ना वहाँ पे? बिल्कुल थे, पढ़ता रहूँगा वहाँ पर, पहली क्लास से लेकर बैठे थे वहीं पढ़ा मैं। दोस्तों के बारे में कुछ बताइए, कैसे थे उन दोस्तों के बारे में कुछ बताइए, वो कैसे थे? ठीक थे, मुझे हमारे साथ बिल्कुल अच्छे थे, कोई ऐसी बात नहीं होती थी कल बीच के पाकिस्तान के बारे में या धर्म के बारे में, कोई वो सारे मुसलमान ही थे। नहीं हमारे स्कूल में कुछ मुसलमान बच्चे पढ़ते थे, ज़्यादा बच्चे मुसलमान एम बी स्कूल पढ़ते थे, हिंदू सारे से जैसे पढ़ते हैं या सब बड़ा बात, तो इसलिए वो ऐसा होता है, कुछ कुछ फील नहीं होता था, हमारे साथ खेलते रहते थे, हॉकी खेला, फुटबॉल खेला, सारे लोग स्कूल में खेलने होते थे। ऐसे जरा मैं इमोशनल हो गया, मैं पॉज कर सकती हूँ अगर कुछ प्रॉब्लम, मतलब थोड़ा सा पॉज कर सकते हैं? नहीं पॉज, लेकिन जिंदगी नॉर्मल नहीं रही आफ्टर पार्टी से, बड़ा माइजरली हम पैसा खर्च करते थे, कितना मुश्किल है, एक फादर कमाने वाले तीन चार खाने वाले, अगर कुछ बीमारी कोई कुछ नहीं तो रहते थे, बहुत ही बड़े खराब दिन देखे हैं। हफीजाबाद में जब आप रहते थे वहाँ पे फेस्टिवल्स वगैरह तो होते थे ना? जब हफीजाबाद में जब आप रहते थे वहाँ पे तो फेस्टिवल्स वगैरह तो होते थे, त्योहार मुस्लिम लोगों के, हिंदुओं के, सभी के मनाते थे, हमारे वो बड़ा अच्छा गुरुद्वारा थे, तो आप लोग जाते थे? शिवी पाशे गुरुद्वारा था, एक ईद भी नहीं जाते थे, लेकिन लोग ये त्योहार बहुत होते थे, जन्माष्टमी, दिवाली और ये गुरुद्वारे का गुरपुर वगैरह बड़े होते थे। पतंग के बारे में कुछ बोल रहे हैं, पतंग उड़ाने के बारे में कुछ बोल रहे हैं? हाँ वो तो चीज़ें भी होता था, गर्मियों में वहाँ आते थे पतंग छुट्टियों में, क्योंकि स्कूल में छुट्टियाँ दूर में होती थी ना, उसमें वो पतंगे दो शाम को पतंगे पतंगे होते बड़े हो पे डरते थे, रामलीला बड़ी मशहूर थी वहाँ की, दो रामलीला के आपसी वहाँ पर वो इतने छोटे जहर में, और उस पर देखिए वो लोग बार बार देख रहे आते थे पंजाब से ना, दूर दूर से लोग आते हैं रामलीला देखने के लिए, इतने अच्छे रामलीला आर्ट किदा उसमें था, आज कहते हैं थिएटर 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 में कुछ भी नहीं, आज कल इतने इतने फर्स्ट क्लास है, और वो उसके छुट्टियों में सब लोग बाहर से छुट जाते थे, नौकरी बाहर करते थे, सब आ जाते छुट्टियों में, रावण जलाते थे, रावण सारे सारे फंक्शन होते थे, वहाँ मंदिर थे, मंदिर थे वहाँ पर, मंदिरों में बड़ा गुरुद्वारा, बहुत बड़ा गुरुद्वारा था,
गुरुराम छठी छठी पातशाही था। और शादियां वगैरह तो होती होगी वहाँ पे? हाँ, सब कुछ शादी घर बने वैसे रोड में साफ वाला हाल है। आज हाल है उसके जहाँ वो लोग बाहर से जाते आते थे, मोस्टली शादियाँ बाहर भी होती थी, कोई ब्लैक पॉक से कोई आवाज से कोई कहीं से ऐसे रजिया में बाहर शादियाँ होती थी, रातें जाती थी, कोई बड़ा काम था रात में, और हम छोटे बड़े खुश हैं रात में जाना है। तो वहाँ पे लाइक हिंदू और मुसलमान दोनों अपने त्योहार कोई भी सारे हमने देखे कि हमारे फादर टीचर थे, तो मुसलमान लड़के भी जो गए थे पार मुड़ के आते थे ना, वो भी आगे उनके पाँव छूते थे आगे, तो इतना इससे रिकॉर्ड था आपको। हमारा जो ग्रॉसर था वो एक मुसलमान था, यूसुफ मिला, तो उसका रेलवे रोड पे उसकी बड़ी बहुत बड़ी दुकान थी किराने की, तो उसी से राशन विश्राम मिल जाते थे सर। इतना आपसे बताओ कैसे नहीं था कि डेरा नहीं था, इससे चीज नहीं मुसलमान ऐसे नहीं रहेंगे, हिंदू नहीं रहना, मुसलमान दुकान ज़्यादा होती थी, उनकी कम्युनिटी जो थी ना वो एक तरफ थी वो वहाँ। और वहाँ पे खाना वगैरह कैसा था? खाना बड़ा अच्छा था वहाँ का, वो बड़े खाने में बड़े घी पकाते थे वैसे ज्यादातर होता है वो ही कस्बा था। हमारे शहर में ज्यादा दो कास्ट थी, कपूर और चोपड़ा, ये ज्यादा थी, बाकी ये बहुत ब्राह्मण थे दूसरे सारे थे, लेकिन ये बड़ी कास्ट है, इनके अपने अपने बरातगार बने हुए थे, अपने अपने इनके सारे कम्युनिटी सेंटर थे बने हुए, शादियाँ वगैरह भी अपनी आपस में होती थी, वो रिच के बारे में लैंड गुजार लैंड आते थे, जिम्मेदार थे, मिले थे सारे फेस्टिवल्स उन लोगों के कम्युनिटी सेंटर में ही होता था। हाँ, शादियाँ जो कुछ ही होता है ऐसे तो बहुत कोई ज़्यादा बड़ी, और उसमें बैंड बाजे नहीं बजते थे, उसमें जो डफड़ी होती थी वो बजती थी, डफड़ी ऐसे ढोल वो रात जाती थी, मेरे तो बाजे बैंड बाजे बाद में। यहाँ पे जब आप आए क्या क्या बदला कल्चरली? यहाँ पे जब आप लोग आए क्या क्या कल्चरली बदला, ऐसे खाना फेस्टिवल्स ये सब कैसे बदला, मतलब क्या क्या करते थे आपके लेवल पर जितनी तौफीक थी हमारी, जोर से देना उसके मुताबिक क्या करना, पर फिर भी एडजस्टमेंट किए कर दिया, जो हिंदी है ना पाकिस्तान से हिंदू है उन्होंने एडजस्टमेंट बहुत की है, मेहनत बहुत की है, बहुत हार्ड वर्क की है। ऐसा कोई कोई रिचुअल या फिर कोई फेस्टिवल है जो आप लोग वहाँ पे मनाते थे और यहाँ पे भी आप लोग मनाते हो? सारे मनाते हैं। और खाना भी वैसे ही बनाते हो? खाना भी वैसे ही बनाते हैं, पढ़ने वाली माँ तो वही है ना, पंजाब की कल्चर थी, पंजाब के जो हमारे पंजाब से पंजाब ही था जब आए वहाँ, पंजाब में आए। और आप लोग वहाँ पे किस भाषा में बात करते थे? पंजाबी, पंजाबी में बात करते थे। आप जो मुसलमान पंजाबी बोलते हैं पर लाहौर के या गुजरात सारे लोग आपके ईवी में वही डायलेक्ट है, तो ये लड़के क्या कह रहे हैं आप ये तो पंजाबी मुसलमान हाँ इतने बोलते हैं, ये भी टीवी पर सुनते हैं ना कभी, तो मैं कह एक ही तो बात है बात अब जो कैसे बोल रहे हैं आप ये धमकियाँ दे रहे हैं पाकिस्तान में बाहर का ये तो पंजाबी में बोलते हैं, तो सारी कोई पंजाबी है कोई पंजाबी गाना है जो आप लोगों ने वहीं पे सुना था यहाँ से? हाँ हाँ पंजाबी गाना सारी थोड़ा थोड़ा फिर गा दीजिए। वहाँ पे आप मतलब वहाँ पे जब रामलीला का जो सब होता था आप वहाँ पे पार्टिसिपेट करते थे? पार्टिसिपेट हमारे फादर नहीं कर रहे थे, वो कहते हैं पढ़ोगे नहीं, बाहर से कोई आर्टिस्ट नहीं आता था, लोग भी आ रहे होते सारे वहाँ पे आर्टिस्ट थे, राम सीता जो औरतें लड़कियाँ नहीं होती थी आप ही राम सीता बनता था वहाँ, तो पूरी पूरी राम लीला दस दिन रहता था। आप गाना गाते हो ना अभी भी? क्या
बात नहीं। और जब आप यहाँ पे आए, आपके आपके माता पिता कभी भी पार्टीशन के बारे में कुछ डिस्कस किया है? नहीं करते थे, वो तो भूल सकते हैं। तो आप जहाँ जन्म हुआ वो जगह नहीं भूलती, आप सारी जिंदगी नहीं भूलेगी। अभी भी नहीं होगी, हमें भूल जाएगी, हमें नहीं को भूल जाएगी, ये जगह पैदा हुआ ना, तो जो उधर से आए उनको तो याद है। अभी वो कहा ले जाते हैं कोई लोग आप पुराने, तो आपके शहर की बातें करते हैं। अभी भी आप बातें करते हो? हाँ हाँ, मिलते हैं, हमारे अक्सर मिलते हैं, बातें करते हैं। और आप आपके जो जब इंडिपेंडेंस हुआ था तब तो बहुत सारे आशाएं थी लोगों के अंदर की एक नया आशाएं तो थी, पर देखो वो इसलिए आप सेटल पहले हो, पहले घर मिले, खाने को मिला, तभी आ रहा तभी आजादी है, मैं आजादी क्या होगी। वो सारे आशाएं कोई फुलफिल हुए अभी? आप फुलफिल हो गए, आप तो फुलफिल सारे बच्चे सेटल हो गए, बच्चे हो गए, मकान बन गया, नहीं होता लाइफ में क्या। इंडियन क्या चाहते हैं हमारे आदमी, नौकरी होनी चाहिए, उसके रोजगार होना चाहिए, खाना होना चाहिए और शेल्टर होना चाहिए बस। अब जब आप पार्टीशन के बारे में सोचते हैं, आपको लगता है कि वो डिसीजन यहाँ पे आने का सही था या फिर गलत था और आप रिग्रेट करते हो? अब वो डिसीजन हम सुन क्या क्या चले, सवाल क्या है ये था कि पाकिस्तान मारते हैं, वो नारे लगाते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद, धाम में रहते हिंदुस्तान जिंदाबाद, लाहौर में नारे रखते थे, ऐसे शोगर रखते थे। और आपने कोई ऐसी बुक्स या फिर मूवीज देखी है पार्टीशन के बारे में? क्या चीज? कोई बुक्स या फिर मूवीज देखी है पार्टीशन के बारे में, किताबें या फिर? हाँ हाँ, पार्टीशन के बारे में मूवी पढ़ी थी, एक कुछ वर्ष से किताब है, लास्ट ट्रेन टू पाकिस्तान है, और उससे वो बिल्कुल ठीक है। आपको कैसा लगा उसे पढ़ने? कोई वो तो सारी देखी है, गाड़ियों के ऊपर लोग चढ़ते देखा, फिर अब जब आ गए यहाँ, तो यहाँ पर जमरा में 10 बजे से जब रोज जाते शाम को, फिर हुआ से खाना वगैरह पका के ले जाते थे, टोकरियों में दाल शराब सब कुछ देते थे। और पार्टीशन के बारे में आप फ्यूचर जनरेशंस को, ये जो पार्टीशन है तो बहुत एक बहुत इम्पोर्टेंट इवेंट है इंडियन हिस्ट्री में, तो फ्यूचर जनरेशन आप कैसे चाहेंगे कि फ्यूचर जनरेशन इसको याद रखें? कुछ नहीं, आपको याद बताते नहीं है क्योंकि हमने कभी उनको बताया नहीं कि कैसे हो, क्योंकि ये बताइए पार्सा इस पार्सा से आया है, तो ये क्या करेंगे सर, हम तो उसको सफ़र किया है याद करते हैं, अब इनको क्यों परेशान करें, अगर ये है पता है कि बहुत सफरिंग। तो पार्टीशन म्यूजियम जो है वो ये सारे एक्सपीरियंसेस जो है आप लोगों के, आपके आपके जैसे और आपके एक्सपीरियंसेस ऐसे बहुत सारे एक्सपीरियंसेस है, हम लोग इसको कलेक्ट करते हैं हिस्ट्री के लिए, तो आपको ये इनिशिएटिव कैसा लगा? कौन सा? ये पार्टीशन म्यूजियम वाला जो हम सारे स्टोरीज एक्सपीरियंसेस। अच्छा लगे कि कैसे कैसे हुआ सारा, तो बेस्ट जो पता ही कुछ नहीं है। हाँ। अब ये गया है देख के बड़ा खुश हुआ कि सारे नॉलेज हो गई है ना, ये वहाँ गए हमें सारे दिन चार दिन चले जाएंगे, इनको सारा पता लगा कि कैसे कैसे लोग आए, क्या क्या सफरिंग हमने फेस किया। और आपके पास कोई ऑब्जेक्ट या फिर कोई फोटोग्राफ होगा उस साइड से? कुछ नहीं है। अच्छा, उसमें फोटोग्राफी होती नहीं थी। मतलब और कोई कोई चीज़ जो आप वहाँ से यहाँ पे लेके आए हैं ऐसा कुछ है आपके पास अभी भी? कोई डिश, कोई कोई प्लेट? पता नहीं लगा। अच्छा, और आपको और कुछ बोलना है आपके एक्सपीरियंसेस के बारे में? आपको और कुछ बोलना है आपके एक्सपीरियंसेस के बारे में? नहीं कुछ नहीं, आप बता दिए जो जैसे बोलो, आपका सीरियस सब बता दिया। आपको बहुत बहुत शुक्रिया ये करने के लिए, हम लोग बहुत आभारी है आपके, थैंक यू सो मच।